तो इस वीडियो में जो है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं और एक वीडियो देख रहा था। हमारा एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने जो है ये इशू यहाँ पे मेंशन किया था। इसकी लिंक मुझे कमेंट में दी थी, तो ये मैंने लिंक चेक की, तो इस तरह से इन्होंने वीडियो बनाया। आप यहाँ पे सुन सकते हो आवाज़। मैं जो है पहले से स्टार्ट करता हूँ वीडियो एक बार, तो आपको जो इसकी ठीक से आवाज़ आएगी। तो यहाँ पे जो है ये प्रेस कर रहे हैं हल्के से, और ये जो है टक टक की आवाज़ आ रही है। रैटलिंग नहीं है, टक टक की आवाज़ है। मतलब जैसे ये प्रेस कर रहे हैं तो ऐसे टक टक आवाज़ आ रही है। तो सेम जो है मैं अपने S21 FE में करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये ऐसे स्वाइप भी कर रहे हैं तो भी टक टक की आवाज़ आ रही है। तो हम जो है सेम अगेन इस वीडियो को जो प्ले होने देंगे। और मैं जो है सेम वे में प्रेस करूँगा जैसे ये कर रहे थे। और कोई आवाज़ जो है यहाँ पे नहीं आ रही है। मैं थोड़ा दबा के भी प्रेस करता हूँ, चाहिए तो आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये टक टक मतलब जैसे मेरी उंगली से छूट रही है तो वैसी आवाज़ आ रही है। अदरवाइज़ जो ऐसे टक टक वाली आवाज़ जो है नहीं आ रही है। आप यहाँ आपको दिखाता हूँ, मैं आपको पास से सुनाता हूँ। कोई भी यहाँ पे जो है, यहाँ पे वैसे इनके तरह करता हूँ थोड़ा, कैमरा की तरफ ज़्यादा बोल रही है तो यहाँ पे करते हैं अभी प्रेस। थोड़ा ज़ोर से प्रेस करता हूँ चाहिए तो। और ये ऐसे आवाज़ आएगी आपको हल्की सी, वो जो है मेरी उंगली ऐसे चिपक रही है और छूट रही है वो आवाज़ आ रही है। बाकी फ़ोन में से मुझे कुछ टक टक की आवाज़ नहीं आ रही इसमें। और यहाँ पे जो है कहीं पे इन्होंने स्वाइप भी किया है। ये तो हल्की सी उंगली रख रहे हैं, मैं हल्की से भी अगर रखूँ, देखिए अभी मैं हल्की सी उंगली रखता हूँ तो बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। मुझे पता नहीं ये उंगली ऐसे पटक तो नहीं रहे ऐसे, तो आपको वैसी आवाज़ आएगी देखिए। अदरवाइज़ कोई फ्लेक्स वगैरह की आवाज़ नहीं है। और यहाँ पे एक यहाँ पे जो इन्होंने एक जगह पे जो है थोड़ा कुछ स्वाइप वगैरह भी किया है, तो भी इसमें आवाज़ आ रही थी। ये देखिए ऐसे स्वाइप कर रहे कॉर्नर में, तो मैं वैसे भी करके आपको सुनाता हूँ। दबा के करता हूँ। हल्के से करता हूँ। कोई मतलब पूरे बैक पैनल में जो कोई भी मुझे यहाँ पे फ्लेक्स या फिर ऐसे टक टक पिक टक की आवाज़ नहीं आ रही, अनलेस मैं ऐसे कर रहा हूँ तब तक। कहीं पे ऐसे हॉलो वगैरह कुछ इफ़ेक्ट वाली आवाज़ कुछ नहीं आ रहा है मुझे। तो पता नहीं इनके फ़ोन में प्रॉब्लम हो भी सकती है। अदरवाइज़ जो है यहाँ पे पता नहीं कि ये उंगली किस तरह से प्रेस कर रहे हैं। क्लिकी सी आवाज़ आ रही है जैसे बटन प्रेस हो रहा है। पता नहीं एग्जैक्टली किस तरह से इन्होंने किया, लेकिन आपका डाउट क्लियर हो गया होगा शायद प्रवीण जी, कि यहाँ पे जो है मेरे S21 FE में तो ऐसी सेम प्रॉब्लम यहाँ पे मुझे देखने नहीं मिल रही। तो आप जो है मैं आपको सजेस्ट करूँगा, आप ही नहीं और भी कोई अगर यूज़र होंगे जिनके S21 FE में ऐसी प्रॉब्लम होगी, आप नियर बाय सर्विस सेंटर जो है विजिट कीजिए और ये प्रॉब्लम जो है वहाँ पे दिखा दीजिए। आपको डेफिनेटली जो इसका सोल्यूशन जो है वहाँ पे देखने मिल जाएगा। वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके क्वेश्चन कुछ होंगे तो कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।